www.attableek.com, the reviver of Iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil kareem. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitan rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha man zakkaha. وقد خاب من دساها صدق الله العظيم. میرے دوستوں اور بزرگوں, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے 20 روزے رکھ لیے. نے اس شہر مبارک کا دو حصہ یا دو سلس تمام ہوا. بہت بڑی نعمت ہم کو حاصل ہوئی. ہم نے ایک مہینے کا جو فریضہ تھا اس کا دو حصہ ہم نے ادا کر لیا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. جو کوتاہیاں ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرمائے. ابھی ہم نے 20 دن پہلے 25 دن پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ سنا تھا. قد اظلکو شہر عظیم, تم پر شہر عظیم نے سایہ ڈالا ہے, شہر مبارک نے سایہ ڈالا ہے. یعنی اتنی اہمیت حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی. یہ مہینہ مبارک مہینہ ہے, بڑا مہینہ ہے, اس کی قدر کرنی چاہیے, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مہینہ ہم کو نصیب فرمایا. بہت بڑی نعمت ہوئی حاصل ہے ہم کو. مجھے یاد آیا ایک مجلس رمضان میں مجلس ہوتی تھی ہماری عورتوں میں بخشی بازار میں, اس میں حضرت مرا محمد احمد صاحب بھی تشریف لے جاتے تھے ہمیشہ. میں نے بیان کیا اور حضرت نے دعا فرمائی. دعا میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس مجلس کو باقی رکھے, اس کے نفع کو عام و تام فرمائے. معلوم نہیں کون اس مجلس میں اب شریک ہو سکے گا یا نہیں ہوگا. میں نے لجاجت سے کہا, میرا خیال خود ان کے ذہن میں تھا کہ مجھے اب یہ مجلس یا یہ مہینہ ہم کو نہیں ملے گا. ایسے ہی ہوا سے. بہرحال اسی طرح ہم سب کو یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دو عشرہ ہم سے ادا کرا لیا. تراویح بھی پڑھ لیا ہم نے, روزے بھی رکھ لیے. دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس دس کو بھی پورا فرمائے خیر و عافیت کے ساتھ, اور اس کے بعد بھی رمضان آئے تو اس کو پورا کرنے کی توفیق دے. دو عشرے جو گزرے ہیں وہ بھی رمضان ہی کے مہینے ہیں, رمضان ہی کے حصے ہیں, عشرے ہیں. اس تیسرے حصے کی اہمیت زیادہ ہے, اس بنا پر اس کو بیان کر رہا ہوں. دو سلس یا دو حصے کو رکھا ہم نے, ظاہر کہ سب رمضان ہی ہے, اس کا ہر ہر لمحہ رمضان ہے, مبارک ہے, بابرکت ہے. لیکن یہ تیسرا عشرہ اس کے اندر بڑی اہمیت ہے. جب یہ تیسرا عشرہ آتا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود مستعد ہو جاتے تھے عبادت کے لیے. خود حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم مستعد ہوتے تھے خاص طور سے, اور اپنے عورتوں سے بھی کہتے تھے کہ تم تیار ہو جاؤ. میزر کو باندھ دیتے مطلب یہ ہے کہ بالکل جیسے لوگ کہتے ہیں پٹکا باندھ لو کام کرنے کے لیے, اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرنے کے لیے مستعد ہو جاتے تھے, اور اپنے بیوی بچوں کو بھی تیار کرتے تھے. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر ہے اسی مہینے میں, اسی مہینے میں لیلۃ القدر ہے. اور یہ بھی فرمایا کہ اس عشرہ میں زیادہ گمان ہے. حدیثوں میں آتا ہے اخیر عشرے کے تاک راتوں میں لیلۃ القدر ہونے کا احتمال ہے.
हो सकता है ये राह भी लाइट लो कर रहे हो। हमारे एक मुफ्ती साहब थे, पहला रोजा पहली रात गुजर गई तो दिन में कहने लगे कि अब आप लोग ढूंढा कीजिए, हमको मिल गई लाइट लो कर, हम तो पूरा कर लिया, यानी ये रात गुजर गई। बहुत पूर्वजाक आदमी थे कि इक्कीसवीं रात भी है, ये इक्कीसवीं रात करने का एहतमाल ये है कि इक्कीसवीं में हो, 23 में हो, 25 में हो, 27 में हो, 28 में हो। उन्होंने कहा कि 21वीं रात में लैत्रो कलन गुजर गई। महाराज हमको और आपको इस तस्वीर में रहने ही चाहिए ख्याल में कि हो सकता है लैत्रो कलन आज ही हो, उसका हम कुछ अदा कर रहे हैं। ये भी यही बयान कर लूं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना एहतमाम किया है इसमें जागने का, एहयाए लैल, रातों को जागने का इसमें एहतमाम फरमाया है। लेकिन मैं दोस्तों एक आलिम ने बड़ी अच्छी बात कही, क्योंकि मैं इशा की नमाज जमात से पढ़ लो, फजर की नमाज जमात से पढ़ लो, इंशाल्लाह लैलतुल कद्र की जो फजीलत है तुमको हासिल हो जाएगी, उम्मीद वाली बात। ऐसा तो कर ही ले आदमी, अब कुछ ही तो कर ही सकता है, अभी तरावी पढ़ा, ये भी आए ले आए, रात को जागना है, कुछ थोड़ा सा नफी पढ़ लिया, जिक्र कर लिया, गिलावत कर लिया, ये सब उसके अंदर दाखिल है। इस बिना पर ये रातें जो आ रही हैं बहुत ही मुबारक हैं। ताक रातों में कम से कम कुछ न कुछ एहतमाम करना चाहिए। इसी बिना पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इसमें एहतमाम करो। तो उन्होंने कहा, हजरत आयशा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अगर हमको मालूम हो जाए कि लैलतुल कद्र है तो हमको क्या पढ़ना चाहिए? फौरन पूछा उन्होंने। हजरत आयशा तो पूछते ही रहती थी, अल्लाह ताला ने उनको खास मलका भी दिया था, बेतकल्लुबी भी थी और समझ भी थी, वहम भी कामिल थी, बहुत बड़ी मुहद्दसा थी, फकीहा थी, सूफिया थी, सब कुछ थी हजरत आयशा। अल्लाह ताला ने उनको बहुत इल्म अता फरमाया था। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह अगर हमको मालूम हो जाए कि लैलतुल कद्र है तो हमको क्या पढ़ना चाहिए? अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन फरमाया, अल्लाह में ये पढ़ो, अल्लाह में इन्नका अफ़ुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़ाफ़ु अन्नी। क्या उम्दा बात है, अल्लाह में इन्नका अफ़ुन, आप माफ करने वाले हैं, हम माफी को पसंद करते हैं, इस वजह से माफ कीजिए हमारी गुनाहों को। नहीं बाबा, मैं गया था लैलतुल कद्र में, उम्र 27 में ज्यादा था, वहां रायबरेली में, तो मौलाना ने इसी पर बयान फरमाया, बहुत जबरदस्त, इसी पर, इसी हदीस पर बयान किया। अब जाहिर की जो हदीस साबित है जिस मौके के लिए, आलिम वही तो बयान करेगा, एक मरत नहीं, 10 मरत, 100 मरत, 100 मरत बयान करेगा। और शरीर के मुतल्लिक जो आयत है, ये नहीं कि परसा हम बयान करें, सलाम बयान करें, अभी परसा जो रमदान दूसरा आ गया, आयत फिर पढ़ो, वही 100 मरत हो तो 100 मरत पढ़ना होगा, तब दुआ नहीं कहीं बदलना साबित है। दुआ को दवा यही है, तमाम किताबों में मिश्कात में यही है, किताब में बताइए, अल्लाह में इनका अफूल तुहिब्बुल अफ़ फ़ाफ़ु अन्नी, ए अल्लाह इनका अफूल, आप पाक माफ करने वाले हैं, आपकी सिफत ही माफ करना है, आप माफ करने वाले हैं और माफ करने को पसंद करते हैं, इस वजह से हमारे गुनाहों को आप माफ फरमाइए। कितनी बड़ी बात है, ये नहीं कहा कि तुमको क्या जरूरत है माफी मांगने की, तो हमारी बीवी हम जो चाहो जाओ, नहीं तुमको भी माफ करना है, अगर गलती करो माफ करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दान दिया, अगर एक ठेंगनी थी उनकी, सबत एक थी, राशा नाटी थी, ये बहुत मालदार बहुत बड़ी थी, ये थी राशा नाटी, कहा अरे वो तो ठेंगनी है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आए आयशा तुमने ऐसी बात कही है कि अगर समुन्द्र में डाल दिया वो भी गंदा हो जाए, डांट दिया उनको, डांटा नहीं, इसमें जरा भी रियायत नहीं थी, कोई बर्तन होता मार दिया टूट गया था डांट दिया दो उसको, यही माफ, बीवी है तो माफ, बेटी है तो माफ, लड़का है माफ, और सबके लिए माफ नहीं, तुम्हारे लिए माफ है, तुम कौन हो, तुमको तो और ज्यादा मोहतात रहना चाहिए, तुम अल्लाह की बंदी हो, खास बंदी हो, नबी की बीवी हो, वली की बीवी हो,
तो तुमको और ज्यादा मोहताज रहना चाहिए, है कि नहीं? कुरान पूरा पर्दे के बारे में, तुम घूंघट करके निकलो, है कि नहीं? पर्दे का खास है तमाम औरतों को। तुम बीवी हो, तुम्हारी जबरदस्त गिरफ्त होगी अगर तुम बेहतियाती बरतोगी तो। लेकिन आज बेहतियाती है खवास के हामी, खवास के हामी बेहतियाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औरतों को तो एहतियात सिखाया जा रहा है, हमारी औरतें बेमहाबा होती जा रही है, अफसोस की बात है ये। अल्लाह ताला हम सब लोगों को तौफीक दे, शरीयत मोहम्मदिया पर चलने की तौफीक दे, इसकी मश्क होनी चाहिए। 20 दिन हो गया, 10 दिन बाकी है, देखो कि 20 दिन में क्या हासिल किया तुमने। 20 दिन तुमने हलाल खाना खाया है, इतनी मश्कों के हराम खाना आगे ना खाना, ये मश्क करो। 20 दिन तुमने 1 मिनट पहले खाना नहीं खाया, जब हुक्म हुआ खुदा का तब तुमने खाया। आज जैसी होने चाहिए, जिस खाने का तुमको हुक्म हो वही खाओ, और जिसका हुक्म नहीं है उसे करीब भी न जाओ, ये मश्क है। जब तुमको हलाल रोजी से रोका गया, हलाल खाने से रोका गया, तो तुमको इतनी भी शर्म नहीं आती कि हराम खाने की तरफ जा रहे हो, दूसरे का माल ले रहे हो, रिश्वत ले रहे हो, रसब कर रहे हो। ये कुरान मश्क के लिए है, हलाल रोजी, हलाल औरत सबको बना, ताकि तुमको मश्क हो। जब हलाल रोजी में तुम मश्क करोगे तो फिर हराम की तरफ तुम्हारा कदम बढ़ेगा, हाथ बढ़ेगा। ये है कुरान और ये है रमजान। इस वजह से खास एहतमाम हुजूर ने फरमाया कि 20 दिन तक मश्क किए हो, इसकी खाना रखा हुआ है, प्यास लगी हुई है, भूख लगी हुई है, लेकिन तुम हाथ नहीं बढ़ा रहे हो कि जब तक अजान नहीं होगी हम नहीं खाएंगे। इंतहाई अबदियत, इंतहाई इताअत, इंतहाई फरमाबरदारी। प्यास मौजूद, अपना शरबत है, भूख मौजूद, अपनी अपना खाना है, ये आदमी हाथ बढ़ा नहीं सकता। ये क्या है? इनकियाद है, ये इताअत है, यह फरमाबरदारी है। सबसे ज्यादा फरमाबरदारी का मौका यही इफ्तार के वक्त होता है, सबसे ज्यादा। मैं बहुत बड़े आलिम से सुना इसको, मैंने भी बयान किया, मस्जिद में आया था जब, वहां उस वक्त बयान किया कि सबसे ज्यादा इताअत और फरमाबरदारी का मुजाहरा कब होता है? इफ्तार के वक्त होता है। उस वक्त जब मैं आया था इलाहाबाद में, बहुत गर्मी थी, ऐसी ही थी, और बहुत धूप, इलाहाबाद की गर्मी मशहूर लूक, वाकई लस्सी उसी सब रहती थी, लेकिन मजा लेगी कोई हाथ बढ़ा दे, कोई नहीं। उस वक्त काल में रूमी सारे बयान किया थे किसी ने, ये मुजाहरा है अबदियत का, ये मुजाहरा है इताअत का, ये मुजाहरा है फरमाबरदारी का। भूख शदीद है, प्यास शदीद है, मजाल नहीं कि एक घोट पानी पी ले, एक घोट लस्सी पी ले, एक घोट शर्बत, कोई पीता है? नहीं। ये मुजाहरा हुआ कि नहीं? अबदियत का मारे मुजाहरा समझते नहीं, अबदियत का देखो, अबदियत का मुजाहरा में दिखावा हो रहा है कि अबदियत इसको कहते हैं। सब कुछ हमारा है, भूख भी है, प्यास भी है, ये चूंकि अल्लाह का हुक्म नहीं है, इस बार हम नहीं खाते। हमारे हजरत मां मोहम्मद अहमद साहब रहमतुल्लाह डॉक्टर अबरा साहब क्या रहते थे, डायरेक्ट बैठ में मारी हुई दूर पर गई थी, कितनी मस्जिद यहाँ आती थी, वो तो अजीब ही है। कहते भाई मौलाना की मस्जिद बैठ में मारी हुई मस्जिद में जब अजान हुई तब मैं इफ्तार करूंगा, नहीं करते थे। इन्हें इतना अदा हक अदा कर, नहीं हमको इतबार वहां पर बहरा दोस्तों। अल्लाह ताला ने ये 20 दिन हमसे मश कराया, शहरी भी हम देर तक नहीं खा सकते, इफ्तार भी हम देर तक नहीं पहले नहीं कर सकते, ये मुजाहरा है, ये भी मुजाहरा है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब तुमसे कोई लड़े भिड़े तो कह दो अना सायमुन, में रोजेदार हूं, ले तो खाने पीने का एहतियात, और दूसरे गीबत शिकायत झगड़ा फसाद का फसाद, अना सायमुन, मैं नहीं बोलूंगा भाई, तुम कुछ कहो, है कि नहीं? ये अखलाकी तरबियत, वो भूख की तरबियत, प्यास की तरबियत, ये अखलाक की तरबियत। तुमको कोई बात कहे कह दो अना साहब, मैं नहीं बोलूंगा भाई, जो चाहो करो,
जैसे हाबिल ने कहा था काबिल से, जो चाहो करो मैं नहीं बोलूंगा, कत्ल करो कत्ल कर, हो गया ये कोई बोले नहीं है, ये मशहूर है नहीं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो साहबजादे काबिल और हाबिल। हमारे एक शेख थे, बहुत कहते थे कि देखो अक्सर शक हो जाता है कौन कातिल है कौन मकतूल है, है तो हाबिल और काबिल, तो कैसे काफ काफ से है तो काफ से कत्ल है, तो काबिल कत्ल करने वाला है, हाबिल कत्ल होने वाला है, ये बताया था नुकता कारी सतरी साहब ने हम लोग को। हाबिल तो काबिल का हम मारने का मार डालो, मैं भाग नहीं बहाऊंगा तुम पर, थोड़ा सा कत्ल कर दिया बोले नहीं कुछ। जैसा रमजान अगर तुमसे कोई लड़ना चाहता है न लड़ो, तुमको गाली देता है तुम न गाली दो, तो हम अपने रोजे को खराब नहीं करेंगे। गिबस से फसाद पैदा होता है रोजे में, नमी में से फसाद होता है रोजे में, तुमको बचना चाहिए। अल्लाह ताला ने ये रोजे का महीना हमको दिया है। वह बकौल मारा मोहम्मद कौन रहेगा, इसी पर मैं बयान कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि अब मालूम कौन रहेगा इस वक्त मजलिस में, कौन रहेगा नहीं रहेगा, फिर मैं कहता हूँ कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा। सबसे पहले मैं अपने ही को पेश करता हूँ, नहीं रहेंगे। अल्लाह ताला जितने बाकी हैं रोजे उसके रखने की भी तौफीक दे, अगर न हो तो शरीयत के मुताबिक न रखना हो, न रखना भी शरीयत के मुताबिक होना चाहिए, रखना भी शरीयत के मुताबिक और न रखना भी शरीयत के मुताबिक। शरीयत इस वक्त कह रही है कि न रखो न रखो, है नहीं, ये भी उसकी इताअत और फरमा बरदारी में होगा। मोमिन तो सरापा क्या होता है, इताअत होता है, तकादा है तबीयत के खिलाफ करना, ये क्या हमारा इस्लाम। आपने मीजान में क्या पढ़ा होगा, गर्दन निहादन बेतात, यह है ना, इससे उमदा मैं तारीख बयान कर लूं, ये तकादा है तबीयत के खिलाफ करना, ये है इस्लाम। इसे इधर रिफाई कहते हैं जिनके लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्त मुबारक बाहर आ गया था जाली से। तकादा है तबीयत, तबीयत का तकादा है कि इससे सलाम न करो, और शरीयत का तकादा है कि करो करो सलाम, छोड़ दो अपनी तबीयत को, हमारी तबीयत शरीयत के मुताबिक है क्या, छोड़ दो तबीयत शरीयत। ये बहुत हमारे हजरत को तारीफ बहुत पसंद थी, लेकिन किसको याद होगी, किसको याद हो नहीं। अल्लाह ताला मेरे सीने में चीजों को महफूज रखा है, सीने में महफूज रखा है। कागज भी तो हो सकता है कोई लिखे हो, लेकिन दिमाग में तो हम समझते हैं बहुत ही कम लोगों को। तकादा है तबीयत के खिलाफ करना, क्या है ये इस्लाम। तबीयत का तकादा है कि इसे सलाम न करो, शरीयत का तकादा है कि सलाम करो, छोड़ दो अपनी तबीयत को शरीयत को मुकदम करो, तब तो है इस्लाम। मुझे अभी एक वाकया याद आया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ ले गए, कुछ सहाबा भी थे साथ गए, तो वहां एक छत वाला मकान मिला, कुब्बा वाला, कुब्बा ने कुब्बा वाला मकान मिला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये क्या है, चादर का, ये किसका है, ये पछा, ये किसका है। उन्होंने कहा हजरत फला का है, ये मकान फला का है, चले गए। उन्होंने कुछ नकी नहीं किया, आए घर आ गए, वो सहाबी गए मिलने के लिए सुबह या एक दिन के बाद दो दिन के बाद पूछा, हुजूर बोले ही नहीं, ना खुश चेहरा फेर लिया, वो घबरा गए। एक आशिक-ए-ज़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उसकी तरफ से चेहरा हुजूर ने फेंक दिया, उसको कब बर्दाश्त हो सकता है, बर्दाश्त नहीं हुआ, अब घबरा गए। लोगों से पूछने लगे, भाई हमसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाखुश मालूम होते हैं, क्या बात है। कहा हम लोग नहीं मालूम क्या बात है, सब लोग कहा हमको नहीं मालूम। एक साहबी ने कहा कि भाई और तो कोई बात नहीं मालूम होती, हम लोग जा रहे थे तो हुजूर ने पूछा था कि किसका मकान है कुब्बे वाला, तो मैंने बताया था कि तुम्हारा है, तुम्हारा नाम, हो सकता है उसकी वजह से हुजूर को कुछ कबीदगी हो, कहा तो नहीं, हो सकता है कबीदगी हो, जाहिर नहीं किया। कहा हो यही बात है, हुजूर को हमारा मकान पसंद नहीं आया है, ये साहबा की शान थी है कोई, ये हमारे हजरत बयान करते थे माशाअल्लाह साहब, दिखलाते थे कि ऐसे मुखलिस बोले थे साहबा। तो कहा उन्होंने तो मान, यही बात है
वही बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायद ना पसंद हुआ हमारा मकान, ये कोठे होटे वाला है। गए फौरा लिया, बजूल किया, सब गिरा लिया, बिल्कुल एकदम मुनहजिम कर दिया जमी दोत। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे उधर से, यहां तो नहीं है। कहा भाई यहाँ एक मकान था, वो क्या हुआ? यहाँ मकान एक था। अब देखिए ये भी उन साहबी ने आके कहा नहीं कि हुजूर हमको मालूम हुआ कि आप नाखुश हैं, इसमें आप हम गिरा देंगे, नहीं, इतनी पुख्तगी थी, गिरा दिया, कहा भी नहीं कि हम गिराने जा रहे हैं, गिरा दिया। उन्होंने कहा भाई इधर एक मकान था, वो क्या हुआ? कहा हुजूर उनको जब मालूम हुआ साहबी को कि आपको इसकी वजह से कोई गिरानी है, नाखुशी जाहिर नहीं किया था, गिरानी हुई थी, ये है साहबी, ये है मुखलिस, कोई पा सकता है? साहबी कुल उदूल, हमारे साहबा कुल उदूल है। इजा सखर अल्लाह अलैहि सईदिन, इजा सखर अल्लाह अलैहि सईदिन फकुल्लुहुम सौदाऊ। जब किसी सईद के लिए दोस्त मुकर्रर करता है तो वो दोस्त भी सब सईद होते हैं। तब हम तो शेर है ही नहीं। इजा सखर अल्लाह अलैहि सईदिन फकुल्लुहुम सौदाऊ। जब कोई सईद नेक वक्त के लिए अल्लाह ताला दोस्त तजवीज करता है तो बदबख्त को नहीं करता, वो भी सईद होता है, वो करते हैं। साहबा सबके सब सईद थे, सबके सब आदिल थे। असहाबी कुल नजूम, मेरे असहाब मिसे सितारों के हैं। जिससे भी पकड़ोगे, नूर हासिल करना चाहोगे, हिदायतयाब हो जाओगे, ये साहबी थे। कहा भी नहीं उन्होंने है कि हमें गिरा दिया। अब हुजूर को कितनी कदर हुई होगी कि कितना मेरा मुखलिस है कि गिरा दिया अपना मकान। अब उसको कहा भी हुई होगी नहीं, अब उनको क्या मिलेगा? जन्नत में मिलेगा मकान, वैसे वैसे कितने हजारों मकान मिल जाएंगे उनको। हुजूर की ख्वाहिश के मुताबिक उन्होंने काम किया है। साहबा को पा जाओगे, जो आता है साहबा को कह देता है। कोई हमारे साहबे कराम अल्लाह ताला ने कितना बड़ा मटवा दिया था। जिस तरह नबी का दर्जा तमाम अंबिया पर बारहतर है, इसी तरह साहबा का दर्जा दूसरे अंबिया के साहबा पर बारहतर है। खुसूसियात है इला सखर अल्लाह ने सईदीन फकुल हम सौदाओ। अल्लाह ताला ने साहबा कराम को कितनी आजमत। हम आशुमा भी मानने का दावा करते हैं, लेकिन कितनी रियायत थी अपने अकाबिर की, अपने पीरों की। मदर मन जाना कितने बड़े आदमी थे, हदर गुलाम अली शाह, जिनकी तुर्की में इस वक्त हुकूमत चल रही है, उनका बादशाह भी उनसे मुरीद है, लेकिन उनकी भी डांट सुन लो, बर्दाश्त सुन लो। मदर मन जाना क्यों झल रहे थे? क्या पंखा झल रहे थे, तो धीरे धीरे झल रहे थे कि तकलीफ ना हो। कहा गुलाम अली आजी तुम्हें तो हाथ में सकत ही नहीं मालूम होता, कैसे झल रहे हो? उनको कहा तुम्हारे हाथ में सगरी में क्या जल रही थी, बल्ला के जोर से जल रहे। कहा ऐसा मानता है तुम उड़ाई दोगे हमको? कहा नहीं, इधर चैन है उधर चैन। कहा निकल चलना जाए निकल, इस वक्त तुर्की के बादशाह को पीर है, समझिए निकल जाओ। इतना कह दिया उन्होंने, इसमें चैन न उतने चैन, धीरे से तब भी जोर से गए तब भी, कहा निकल जाओ। घर का तवाफ करने लगे, रोते रहते थे। लड़कों ने कहा बाबू तो मर जाएंगे। फिर अब आगे नहीं बयान करूंगा। बारह ये था खुलूस पीर के साथ, झाड़ दिया उन्होंने भी मिला तकल्लुक। जब धीरे जल रहे थे कहा कि तुम तो जलते हो, तुम्हारे हाथ में सकत ही नहीं, लेकिन रब ये सब मैं वही कर रहा हूँ जो है उसमें सकत। हमने इस तरह से बोलते नहीं, लेकिन वो लग तुम्हें सकत कहा है तो मैं भी सकत कहता। कहा नहीं, जब जोर से झलने कहा जोर से, तो कहा ऐसा मान से तुम हमको मुड़ाई दोगे? कहा नहीं इधर चैन न उधर चैन। कहा निकल जाओ, निकल गए। घूमने लगे, महीनों के बाद माफी हुई, भागे नहीं, मुखलिस से भागे नहीं। आज उसका नतीजा यह है कि तमाम उलमाए नक्शबंदिया सब उनके सिलसिले में है, शामी भी हैं, रूहमानी भी हैं, और खुद इस वक्त का बादशाह उन्हीं के सिलसिले में बैठे। मैं भी उनसे मुरीद रही हूँ, उनसे मिला हूँ, मुझसे बैतुल्ला शरीफ में जो उनके इस वक्त जो शेख हैं उनके सिलसिले के शेख महमूद आफद्दी, मैं मिला हूँ उनसे। अल्लाह का शुक्र है, ये जब आदमी बर्दाश्त करता है
इताअत करता है, फरमा बरदारी करता है, तो अल्लाह ताला उसको बढ़ाते हैं, उसको बढ़ाते हैं, नहीं तो जहां जहां का तहां रह जाता है, कुछ नहीं होता। हजरत यहां भी जो लोग थे दूर ही दूर बहुत से लोग रहे, कुछ एक मरफूज उनको शादी याद ना हो, और जो दांत सुनता रहता था, बल्कि मार भी खाता रहता था, बहुत से ऐसे लोग भी थे, कुछ नहीं, क्यों भी नहीं किया उन्होंने, जो आप कहें वही ठीक, जो आप करें वही ठीक। बाद लोग कहते हैं डाटा बहुत बड़े आदमी, कहा हमसे ये नहीं सपड़ेगा, सपड़ेगा देखो याद आ जाए, यही डांट उठा हमको भाग निकले, जाग मुझसे कहा कि कुफ्र हो जाएगा इस्लाह नफ से, तुमने इनकार किया, निकाह पढ़ाओ अपनी बीवी से, मैं वास्ता हूं जमीन। बहरा अल्लाह ताला जब किसी को देना रहता है तो इताअत भी देते हैं, फरमा बरदारी भी देते हैं, झुकाव भी देते हैं, बगैर झुके हुए कुछ नहीं है, खूने दिल पीने को और लगते जिगर खाने को, खूने दिल, खूने दिल पीने को और लगते जिगर खाने को, ये गिजा मिलती है जाना तेरे दीवाने को, खूने दिल पीने को और लगते जिगर खाने को, ये गिजा मिलती है जाना तेरे दीवाने को। जब कुछ खुलूस दिखलाओगे तो वो भी मुतवज्जा होगा, तुम खुलूस दिखलाओगे तो वो तुम्हारी तरह रुजू होगा, और तुम्हारे अनानियत होगी तो कभी मुतवज्जा होगा शेख, तुम्हारे अंदर झुकाव होगा, तवाज़ो होगी, इंतसार होगा, तबुल होगी, और तुम्हारे अंदर तवाज़ो नहीं, इंतसार नहीं, झुकाव नहीं, तभी नहीं, रुक ही नहीं करेगा। बहुत बड़े आलिम थे, अब नाम दिनदा तुम लोग सुने होंगे, हमारे हजरत को साथी थे वहां शाह सिल्ला साहब के, वो बहुत बड़े साथी थे, अल्लाह तो उन्होंने कहा हमारे हजरत से कि क्या बात है, मां थानी में तो तवज्जो नहीं कर रहे हैं जैसी होनी चाहिए। हजरत ने भी कह दिया कि आपके अंदर झुकाव नहीं माया होता, कोई बुराई होगी इस वजह से नहीं मिलते, अभी साथी साथी कह दिया। फिर हजरत खुद फरमाते थे, फिर उन्होंने अपने को इतना झुकाया कि बहुत बड़े पूरी दुनिया के आलिम मुफ्ती हुए, मुफ्ती भाई मुफ्ती दोनों साथी थे, अब समझ जाओ। उन्हीं को कहा, मुझसे पूछा कि वो सुल्ला जानते हो, कहा हम दोनों साथी थे, हम तो गलियों में, हम तो गलियों में गली हो गए, और वो तो कहा ऐसे ही है, वो बसहरा रब वो सहारा में चले गए, तो कहा ठीक है, किसी को अल्लाह ताला सहारा देता है और किसी को अल्लाह सहरा देता है, तुमको सहरा दिया इफ्ता का और उनको सहारा दिया मजबूबियत का, जा उनको वो दे दिया, तुमको ये दे दिया, ये समझेंगे रे भाई। अरे अल्लाह ताला हम सब लोगों को इस तरीके की समझ अता फरमाए, तवाज़ो इंसान झुका बगैर इसके किसी को कुछ नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं मिला। अबू बकर सिद्दीक झुके हैं तब मिला, जान की परवाह नहीं किया तब मिला। कामयाबी तो काम से होगी, न कि हुस्ने कलाम से होगी, जिक्र के इंतजाम से होगी और फिक्र के एहतमाम से होगी। दुनिया में कितना लोग सुन रहे होंगे, अल्लाह ताला इस सुनने को भी और मेरे इस कहने को भी कबूल फरमाए। कह रहा हूँ कमजोर हूँ, लेकिन अल्लाह ताला का शुक्र है, तरीक की तालीम के बाद अल्लाह ताला मुझे कुव्वत भी दे देता है। तरीक की तालीम सही तरीक दीन है, बगैर इसके आदमी अल्लाह ताला ने बहुत बार फजल फरमाया कि ऐसे मौके पर तौज़ीह की कुछ कुव्वत अल्लाह ताला मुझे दे देते हैं। अभी मुझे याद आया, बहुत बार शाह वलीउल्लाह साहब ने लिखा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और लोगों को आलाउल्लाह दिया गया, उन्होंने पूरी तशरीह किया शिर्क की और कुफ्र की तशरीह, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौत माँ बाप और मौत की बहस दी गई। इसी बिना मौत माँ बाप और मौत की बहस जितना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया है किसी नबी ने नहीं किया है, और मैं समझता इसी बिना पर हुजूर के जमाने में मौत भी बहुत हो रही है। मौत माँ बाप और मौत
इस बिना पर मौत को याद दिलाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक्सरु जिक्र हाजमी नसात, लज्जात को तोड़ देने वाली चीज का कसरत से जिक्र करो, याद करो। लज्जात को तोड़ देने वाली चीज कौन है? मौत है। अक्सरु जिक्र हाजमी लज्जात, खुद भी अमल किया, उसको खाने से निकले तैमूम कर लिया। सहाबा ने आज किया, या रसूलल्लाह पानी मौजूद है, आपने तैमूम क्यों कर लिया? सहाबी कहा चैन, कितना अदब। इस मौके पर फौरन कहा उन्होंने कि या रसूलल्लाह पानी मौजूद है, आपने तैमूम क्यों फरमा लिया है? फरमाया मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं तैमूम पानी तक पहुंचूंगा, इस वजह से तैमूम कर लिया, मुझे उम्मीद नहीं थी। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल था, काल भी था और हाल भी था। इस वजह से तालीम और तरबियत के लिए जैसे काल की जरूरत है, तो अमल की भी जरूरत है, बल्कि हाल की जरूरत है। अल्लाह हम सब लोगों को रमजान शरीफ में हमारे काल की भी को भी दुरुस्त फरमाए, हमारे हाल और मकाम को भी, और अल्लाह ताला कदर करने की तौफीक दे। रमजान को रोजों की कदर की, कि तरावी की कदर की, कुरान की कदर की तौफीक मरहमत फरमाए। हमारे यहाँ बहुत कहते हैं, देखो भाई रमजान जा रहा है, कुछ हासिल कर लो। बहुत कहते थे हम दोनों आदमी, अक्सर बुलाते थे, रमजान जा रहा है, कुछ हासिल कर लो। जो रमजान जाता था जरूर कहते थे ये हासिल कर लो, खाली न रहना, खाली न रहना। दुआ करो अल्लाह ताला, अब उनको हासिल क्या हुआ, लेकिन मैं कहता हूँ मैं कुरान दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे ऐसा फरमाए। रमजान के फुजूल दो बरकात, रमजान का जब चांद हुआ फौरन कहा भाई जा देखो चांद वाली लोग दुआ की, याद है कि नहीं लोगों को, ताकि चांद की दुआ की जो बरकत है वो हासिल हो। और घर इंतकाल हुआ था उनके साहबजादी का, इस वजह से और ज्यादा था। चांद देखो तो सारी मुसीबतों से बच जाए। 17 रमजान को नबीजा का इंतकाल हो गया, और 29 रमजान को बीमार पड़ गई घर में मकबूल की वालदा, और 3 शव्वाल तो खत्म हो गई। तो रमजान ही में वाक हुआ कि दोनों हुआ। इस बिना पर जब चांद हुआ रमजान का, तो मुझको मुझे मकबूल दिया और कहा कि जाके खानकाह में सबसे पूछो मौलवी लोगों से कि चांद की दुआ याद है कि नहीं। अक्सर लोगों को याद नहीं थी, इस वजह से उनको याद आ गया कि अगर हम चांद की दुआ पढ़े रहेंगे तो इस महीने के बरकत से हम मालामाल होंगे, आफत बड़ा नहीं आएगी। महाराज ये है दीन, अल्लाह ताला हम सब लोगों को इस दीन पर मुस्तकीम रखे, दायम रखे, इसके कदर की तौफीक दे। वाखर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, दुआ भी कर लो। अल्लाह ताला अपने फजल करम से, एक बात यह है कि एक बहुत अपने एक खास है, बहुत ही खास अल्लामा महमूद खाली महमूद साहब जो हमारे सिलसिले में भी आ गए थे, और वो उनकी उम्र 95 के करीब हो रही थी, आज उनका इंतकाल हो गया। बहुत किताबें उनका मुताला करते रहते, बहुत सी किताब अलमारी में इनकी है, बहुत जबरदस्त आलिम। उलमा इनकी मुतलिक कहते थे कि खालिद महमूद ऐसा आलिम है, इल्म का ऐसा समुंदर है जिसका साहिल नहीं है कोई, इल्म का समुंदर ऐसा है जिसका साहिल। मैं गया हूँ, मुझसे ताल्लुक भी रखा, और जाते ही उन्होंने एयरपोर्ट पर, नाम भूल जाता हूँ अब्दुल्ला याद हो, घंटों से बैठे हुए थे एयरपोर्ट पर अफ्रीका के, मैं गया, जाते ही उन्होंने कहा कि मौलाना मेरे लिए दुआ करो, जिसके लिए सजदा अला तीन के तौफीक के लिए दुआ करो। मैंने कहा तीन क्या लफ्ज है? तीन माने मिट्टी, यानी मिट्टी पर सजदा करने की तौफीक के लिए दुआ करो, जबकि 95 से ज्यादा ही हो गए थे 100 साल के अंदर, और करते रहे। मैं उनके यहाँ गया लंदन में, वहां जहाँ वो रहते थे, तो खड़े होकर नमाज पढ़ते देखा मैंने। अभी परसों न सो परसों तो गिर गए, कूदा घाटी टूट गई, आज उनका इंतकाल भी हो गया। इस वजह से दुआ करो, बहुत खास आदमी थे, हमने उनको इजाजत और खराफत भी दी थी। अब शर्म लगती है कहते हुए थे बड़े आदमी को, लेकिन क्या वाक्य खराफत दिए थे। अल्लाह ताला ने उनको उठा लिया, बहुत बड़ी किताबें हैं, जबरदस्त किताबें हैं, जो उलमा को तो जरूर पढ़ना चाहिए, अजीब गरीब उलूम की जामे किताबें हैं। बहरहाल तफसील भी हो गई होगी, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। अल्लाह ताला के यहाँ जन्नतुल फिरदौस में उनको जगह मिले, अपनी रजा और खुशरीदी से उनको मुशर्रफ फरमाए। तस्वीर कल सुबह होगी, जिसको जितना तिलावत करना हो बख्श भी सकता है, उसी शहर में होगी तस्वीर में मेरे ख्याल से। अल्लाह ताला अगर करीब रहता तो मैं तो जरूर आता, भाई आते, लेकिन मन ही नहीं, मन ही मेरे यहाँ मिलने के लिए वहाँ गए थे,
गए थे वहां तो गई थे, फिर मैं भी गया उनके यहाँ। उनको इस्तिंजा लगा था, घंटों इस्तिंजा करने गए कि हो सकता है मैं जाऊं अकबर आ जाए। अल्लाह इंतकाल हो गया, किताब हमारे लिखा भी अकबाल सर पर। अल्लाह ताला उनकी मखरत फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, उनके काम को जारी और सारी है। हम लोग भी जरिए पढ़े उनकी किताबों को, पढ़ने की जरूरत, पढ़ना है इस किताब को, पढ़ना है सब किताब, बहुत इल्मी किताब है, सब लोगों को पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे, और अल्लाह ताला उनके बाल बच्चे अगर हों अल्लाह उनको भी अच्छा रखे। अल्लाह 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينك ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله جو كل بها وجو عبد صلى الله عليه وسلم فهل اس کو قبول فرمائے اس کا ثواب علامہ کو عطا فرما اور ان کے قبر کو نور سے بھر دے. اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ رضا اور خوشنودی کا معاملہ فرما, ان کے لیے حساب کتاب کو آسان فرما دے, قبر کے حساب کو, اس کے سوال کو, اس کے جواب کو آسان فرما دے. یا اللہ ان کے جو کام انہوں نے کیا ہے, بہت کام کیا ہے, علمی کام, عملی کام, مناظرے کام, کچھ جسٹس بھی رہ چکے ہیں ہم افریقہ میں جسٹس, ہاں اللہ سب اللہ تعالیٰ ان کو مناسب دیے تھے. اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی بڑے سے بڑے مناسب سے ان کو مشرف فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين بحرمه سيدنا النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم. لا اله الا الله.